इस रोबोट ने पक्षी को अपने कंधे पर बैठाया और फुल स्पीड में दौड़ने लगा। तभी अचानक एक पत्थर से टकराने से रोबोट नीचे गिर जाता है। जब से उसका एक पैर टूटा है तब से उसे काम करने में परेशानी हो रही है। उसी रात जब वो बीच जंगल के बड़े बड़े पत्थरों को हटाकर रेसिंग के लिए रास्ता बना रहा था, तभी एक चूहा उसके लिए एक लकड़ी का पैर बनाकर लाता है और उसके पैर में फिट कर देता है, जिससे उसे अब चलने में आसानी थी। अगले दिन रोबोट उस पक्षी को अपने कंधे पर बैठाकर दौड़ता है और उसके चोंच में एक रस्सी थमा देता है ताकि हवा की रफ्तार से पक्षी उड़ सके। थोड़ा ऊपर जाते ही रोबोट रस्सी को काट देता है। उसने देखा पक्षी अब उड़ रही है। सबसे ज्यादा खुश वो पक्षी था क्योंकि उसने पहली